गांव सोनापुर में रामू नाम का एक मेहनती किसान रहता था। सरकार ने घोषणा की कि किसानों को अब सब्सिडी का पैसा सीधे बैंक खाते में मिलेगा, लेकिन रामू सोच में पड़ गया। ये पैसा मेरे खाते तक पहुंचेगा कैसे? रामू सबसे पहले बैंक गया। उसके पास पहले से खाता था, तो बैंक मैनेजर ने कहा, बहुत बढ़िया, आधा काम तो हो गया। मैनेजर ने पूछा, आपका आधार कार्ड है? रामू ने आधार दिया और बैंक ने आधार को खाते से लिंक कर दिया। मैनेजर बोला, अब सरकार को पता रहेगा कि ये खाता आपका ही है। फिर रामू का मोबाइल नंबर खाते में अपडेट किया गया ताकि हर ट्रांजैक्शन का मैसेज आ सके। रामू कृषि कार्यालय गया, जहां उसकी जानकारी, नाम, आधार नंबर, बैंक खाता नंबर सरकारी योजना के पोर्टल पर दर्ज कर दी गई। अधिकारी ने मुस्कुराकर कहा, अब आपका खाता डीबीटी एनेबल्ड हो गया है। कुछ हफ्तों बाद आपके खाते में शतों हजार जमा किए गए हैं। रामू खुश हो गया। अब न बिचौलिया न लाइन, सीधा पैसा सीधे खाते में।